दोस्तों, इतने दिन हो गए और आप लोगों ने तोता की आज़ादी की पार्ट 3 के बारे में पूछा ही नहीं हमसे। आप लोगों ने ये भी नहीं पूछा कि तोता कैसा है, अभी खा पी रहा है या नहीं, या फिर हमने उसे रिलीज किया या नहीं किया। तोता को पिंजड़े से निकाले हुए आज 25 दिन हो चुका है और हम लोगों में काफी अच्छा दोस्ती भी हो चुका है। हमारे हाथ से वो खाना भी खाता है और अच्छे से साथ में खेलता भी है। पर मैं आप सभी को एक बात बता दूं कि तोता अभी उड़ने के लायक बिल्कुल भी नहीं है। हम उसका अच्छे से ख्याल रखकर उस पर नजर रखे हुए हैं कि जैसी वो उड़ने के लायक होगा हम उसे रिलीज करके जंगल में छोड़ देंगे। इस टाइप के प्यारे और बेहतरीन वीडियोस को देखने के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो करिए, यूट्यूब को सब्सक्राइब करिए और बहुत ही ज्यादा प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए ताकि हम इसी टाइप से जरूरतमंद इंसान और जानवर तक पहुंच सकें और उनका हेल्प कर सकें। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।